अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कैमटेशिया के अंदर माउस क्लिक साउंड किस तरह चेंज कर सकते हैं, आज का हमारा ये वीडियो ट्यूटोरियल इसी हवाले से है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो माउस क्लिक साउंड का ऑप्शन आपको कर्सर इफेक्ट्स के अंदर मिलेगा। यहाँ पर ये लेफ्ट क्लिक साउंड, इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप करें अपनी टाइमलाइन पर और चेक करें कि ये किस तरह का साउंड है। तो आपने देख लिया कि इस तरह का एक साउंड है। तो इसको चेंज करने के लिए आप इसकी लोकेशन पर जाएं जहाँ पर ये इंस्टॉल हुआ है, मीडिया पर जाएं, फिर स्टूडियो और फिर साउंड इफेक्ट्स। तो ये माउस क्लिक सिंगल, इस फाइल को आप रीनेम करें, इसको रीनेम करें माउस क्लिक सिंगल ओल्ड के नाम से। ये फाइल है, इसको मैं कॉपी करूंगा और यहाँ पर पेस्ट करूंगा। तो ये करने के बाद कैमटेशिया को स्टार्ट कीजिए। व्यूअर्स, मैंने इसको रिस्टार्ट कर दिया है। अब मैं चेक करता हूँ कि ये चेंज हो चुका है या नहीं। जी, ये चेंज हो चुका है। माउस क्लिक का साउंड अगर आप सुन रहे हैं तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि ये चेंज हो चुका है। तो दोस्तों, इसी तरह आप कैमटेशिया के अंदर माउस क्लिक का साउंड चेंज कर सकते हैं।